हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं स्नैपचैट में वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो देखिए, फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं इस सेटिंग्स में आ जाएंगे। तो अब आना है नीचे और स्नैपचैट ऐप को खोजना है। तो देखिए, यहाँ पर है स्नैपचैट ऐप, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद अब देखिए, यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। फिर देखिए, यहाँ पर परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। तो नीचे से थोड़ा ऊपर आएंगे तो यहाँ पर नॉट अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, इसके नीचे जो भी परमिशन है ये सब अलाउ नहीं है, तो इन परमिशन पर क्लिक करना है। फिर देखिए, यहाँ पर 3 ऑप्शन मिलेगा, तो जो सबसे ऊपर ऑप्शन है अलाउ ओनली वाइल यूजिंग दी ऐप का, इस पर क्लिक करके एक बार बैक आना है। देखिए, इसका परमिशन अलाउ हो जाएगा और इस तरह जो भी परमिशन बचा है सभी पर क्लिक करके ऊपर अलाउ पर क्लिक करके बैक आ जाना। तो इस तरह से देखिए सब परमिशन अलाउ हो जाएगा। देखिए, हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया। फिर आना है बैक और अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। देखिए दोस्तों, ऑप्शन नीचे ऊपर हो सकता है तो आप अपने फ़ोन में देखकर क्लिक कर देना। फिर यहाँ पर क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। ऐसा करने से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। और अब बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है स्नैपचैट। तो स्नैपचैट ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद चेक करना है, अगर यहाँ पर इसका अपडेट आया रहेगा तो इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। देखिए, हमने अपने फ़ोन में अपडेट कर रखा है। तो इतना चेक करने के बाद अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना। और जैसे ही इतना कर लेंगे फिर स्नैपचैट ऐप में कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो रिकॉर्ड हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो इस तरह से आपका ठीक हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।